सीएचसी में महिला वार्ड में पंखे नहीं चलने से मरीजों ने काटा हंगामा, मामला तूल पकड़ता देख सर पर दौड़ी पुलिस। भीषण गर्मी में जच्चा बच्चा बिलखते रहे, साहब खर्राटे भरते रहे। रायबरेली, लालगंज। ब्यूरो सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र लालगंज में महिला वार्ड में पंखे नहीं चलने से जच्चा बच्चा भीषण गर्मी में रहने के लिए मजबूर हुए। इसी बात से नाराज मरीजों ने काटा हंगामा, मामला तूल पकड़ता देख सर पर दौड़ी पुलिस। मामले को शांत कर सीएचसी के जिम्मेदार अधिकारी ने बाजार बंदी होने का हवाला देते हुए फुर्सत पाली। भीषण गर्मी में रहना मरीजों के लिए बड़ी मुसीबत थी। आपको बताते चले कि सीएचसी लालगंज बदहाली को लेकर मरीजों व तीमारदारों ने रात में हंगामा काटा। मौके पर पहुंची पुलिस ने भी जब मामला समझा तो मरीजों को शांत कराकर लौट गई। अस्पताल के महिला वार्ड में पिछले 2 दिनों से पंखे खराब हैं। भीषण गर्मी में प्रसव के लिए भर्ती महिला मरीजों व उनके तीमारदारों को हॉन्थ वाले पंखे के सहारे रात काट रहे गर्मी से जूझना मजबूरी बनी थी। तीमारदारों का कहना था कि उन्होंने मामले की जानकारी चिकित्सकों से लेकर कर्मचारियों तक से की, लेकिन पंखे ठीक नहीं कराए गए, जिससे उन सबको गर्मी का सामना करना पड़ रहा है। शुक्रवार की रात लगभग 9 बजे एक तीमारदार ने मामले का वीडियो बनाना शुरू किया तो यह बात वहां मौजूद नर्स को नागवार गुजर गई। वह चिकित्सकों को बुला लाई। चिकित्सक का कहना था कि शुक्रवार साप्ताहिक बाजार बंदी होने के चलते इलेक्ट्रीशियन नहीं मिल सका है। शनिवार को पंखे ठीक करा दिए जाएंगे। इसी बीच मरीजों व तीमारदारों ने वहां तैनात नर्सों पर प्रसव के नाम पर रुपए की अवैध उगाही व अभद्र बर्ताव करने का आरोप लगाना शुरू कर दिया। इसी को लेकर चिकित्सक व तीमारदारों के मध्य विवाद शुरू हो गया। सूचना मिलते ही कोतवाल विनोद सिंह पुलिस बल के साथ अस्पताल पहुंच गए। नशे की हालत में मिलने पर एक तीमारदार को कोतवाली पकड़ ले गए। विवाद के सही कारण का पता चलने पर पुलिस भी परोक्ष रूप से मरीजों के पक्ष में खड़ी नजर आई। विवाद के बाद सभी महिला मरीजों को नीचे पुरुष वार्ड में शिफ्ट कर दिया गया ताकि मामला तूल न पकड़ने पाए। मरीजों की माने तो किसी बात की शिकायत की जाती तो वहां पर मौजूद अधिकारी कर्मचारी दबाव बनाते, मजबूरन मरीजों व तीमारदारों को मुंह बंद करना पड़ता। सर आप क्या हॉस्पिटल में क्यों आए? ठीक है, चलो खड़े हो जाओ। खड़े हो, चलो। बस हमारा एक ही उत्तर मिल गया ना मुझे। अगर अच्छा आदमी होता सर आप ही करके चलो आगे बढ़ जाओ। चलो बैठा लो गाड़ी। कोई